भैया भाई यार देख के पटली पार करना, ट्रेन आ जाती है यहाँ पे। हाँ हाँ वो तो कर लूंगा मैं। और तबीयत सी खराब हो रही है यार, वो देख लेना मैं ना। हाँ। अरे यार भैया क्या हुआ है यार, क्या हुआ है? कहाँ से चल रही है यार? चल चल पार करो पार करो। चल चल पार करो। अरे यार भैया यार, दवाई मिल जाएगी? हाँ दवाई मिल जाएगी। अरे तू और खसिया वही नहीं सही हवा बता, ये कहाँ गए बाबू? अरे यार दवाई रुक जा, पीना खड़ो जाने। अरे घुस गए भाई गए यार, वो कहाँ पहुँच गए? अरे तो कहाँ भागे थे यार बाहर रे? तो कौन खांसी हुआ है? दवाइया खाई था, आराम नहीं हुए थे। तो भैया खावा करना, कौन दवाई लेके या कौन डॉक्टर से लाए बहुत है? अरे जोड़ो जोड़ो। अरे कहाँ गए रे? उतर उतर नीचे उतर। अरे यार पगलुआ है हम। उतर नीचे दवाइया उतर। ने काम की हिस्स। दवाइया ने काम करी, पता नहीं कहाँ दवाई लेके आए हैं। अब ईटा लेके आओ। ये कहाँ गए रे?